आहे पाणी जरा आहे क्या सगळं द्या हाँ वही ना है। कमिश्नर साहब का नंबर है आपके पास? कमिश्नर साहब का नंबर है? इनको बतावे ना, वो मान नहीं रहे ना कि ये डिवाइडर की वजह से तकलीफ है। उधर देखो हालत क्या है, वो डिवाइडर की वजह से पूरा तकलीफ है ये, वो मान नहीं रहा है ये बात को। हाँ तो तेरे नंबर होगा तो भेजी तुमने? हाँ समझ गया भाई, शाबाश है भाई आपको। फिर भी आप लोग यार आके खड़े हो गए हो। हाँ ना यार, जो पानी भरा पड़ा है। जाने का